की अपनी पुरानी वाली है। आज हम इसका करने वाले क्रॉस कंपैरिजन। सबसे पहले आपको सुनाते हैं एमएस 300 की अरे भाई मेरा अनयूजुअल था। तो अभी ये आइडल है भाई, आरपीएम। अब आपको सुनाते हैं भाई NS 400D की। तो ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं भाई, ऑलमोस्ट सेम ही, बस थोड़ी सी लाउड ज़्यादा ही 400 सीसी के हिसाब से। तो यही था आज का साउंड कंपैरिजन।